अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू नाजिया फूड एंड स्टडी व्लॉग्स। तो आ गई हूँ मैं फिर से आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक हेल्दी सा घरेलू काढ़ा आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि देखिए अभी सर्दियों का मौसम है तो काढ़ा बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि सर्दी जुकाम बुखार खांसी ये सब बीमारियां भी चल रही है। तो ज़रूरी है कि हम घर पे ही घरेलू इलाज कर ले। बाजार से मार्केट से दवाई लाने के बजाय हम घर पे ही इससे अपना इलाज कर सकते हैं हल्का फुल्का। तो देखिए उसके लिए मैंने क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। तो सबसे पहले मैंने 1 गिलास पानी लिया है। यहाँ पर 1 टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है, 2 इलायची और 2 लौंग ली है, थोड़ा सा काला नमक लिया है और 4 से 5 मैंने तुलसी की पत्तियां ली है, थोड़ा सा काली मिर्च ली है 4-5 जिसको दरदरा कर लिया है मैंने, 1 पिंच हल्दी ली है, अदरक लिया है दरदरा कूट के, गुड़ लिया है। गुड़ की जगह आप शहद भी यूज में ले सकते हो, लेकिन शहद आपको पकते हुए काढ़े में नहीं डालना है। जब काढ़े को आप छान लो उसके बाद में थोड़ा वो ठंडा हो जाए तब डालना है आपको शहद। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने गैस ऑन करके पैन चढ़ा दिया है। अब मैं इसमें 1 गिलास पानी ऐड करूंगी और पानी में बॉईल आने देंगे। तो देखिए हमारे पानी में बॉईल आ चुका है। अब मैं इसमें हमारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करूंगी। तो सबसे पहले अदरक दरदरी कुटी हुई, आप अदरक का टुकड़ा भी डाल सकते हो टुकड़े कट करके, काली मिर्च दरदरी कुटी हुई, दालचीनी, 2 छोटी इलायची, 2 लौंग, तुलसी पत्तियां और काला नमक, 1 पिंच हल्दी, मिक्स करेंगे और साथ में ही गुड़ भी ऐड कर देंगे। अब हमको इसको जब तक पकाना है तब तक ये आधा ना हो जाए, मतलब इसको पकते पकते ये आधा रह जाएगा, तब हम समझेंगे कि हमारा काढ़ा अच्छे से पक चुका है। क्योंकि अभी देखिए सर्दियों का मौसम है तो काढ़ा बहुत ज़रूरी है। और हमारे अयान को भी अभी बुखार हो रहा है, उसको सर्दी लग गई है, तो मैंने सोचा कि अयान के लिए मैं काढ़ा बना देती हूँ, तो साथ में ही आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ। तो बहुत अच्छा होता है ये काढ़ा। जो हमने इसमें लौंग डाली है वो जुखाम खराश सांस में आवाज़ जो आने लगती है ना हमारे, उसको दूर करती है। क्योंकि अभी जुखाम बहुत सबके चल रहा है, अभी जुखाम, और जुखाम से खराश भी होने लगती है और सांस में भी आवाज़ आने लगती है, तो लौंग से अच्छा फ़ायदा मिलता है। और जो काली मिर्च डाली है वो कफ को दूर करती है और भूख बढ़ाती है। देखिए तबीयत खराब होती है तो भूख नहीं लगती है, तो ये भूख बढ़ाती है काली मिर्चियाँ। और जो दालचीनी ली है वो गले में छाती में दर्द को ठीक करती है ये। और अदरक भी खांसी दूर करती है। और जो हमने हल्दी डाली है वो एंटीबायोटिक होती है, देखिए हल्दी, तो इससे जुखाम के जो कीटाणु होते हैं वो मरते हैं हल्दी से, और जल्दी से हमारे जुखाम को ठीक भी करती है ये। तो हमको इसको उबलने देना है आधा होने तक। तो देखिए अयान की तबीयत खराब है, तो आप प्लीज़ उसके लिए दुआ करना कि हमारा अयान जल्दी से ठीक हो जाए। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि लाइक से हमको मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा।
और वीडियो फुल वॉच किया करो, क्योंकि कई लोग वीडियो वॉच तो नहीं करते हैं, स्किप कर कर के देखते हैं तो और कमेंट्स कर देते हैं, तो वो कमेंट्स स्पैम में चला जाता है, तो उसमें आपका भी नुकसान है और हमारा भी नुकसान है। तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें। तो पकने देते हैं हमारे काढ़े को। हमारा काढ़ा पकते पकते आधा हो चुका है। अब मैं गैस की फ्लेम बंद कर दूंगी और आप लोगों को मैं छान कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो चुका है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा सर्दियों में ये। तो कल फिर मैं आऊँगी आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।